हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? हम आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों इंटेक्स का होम थिएटर रिपेयर होने के लिए आया है। इसमें ये प्रॉब्लम है कि इसके अंदर जो है आउटपुट में कोई भी साउंड नहीं आ रहा, ना ही इसकी बेस बजली, मतलब नो साउंड की प्रॉब्लम है इस होम थिएटर के अंदर। तो हम इसे करेंगे रिपेयर और आपको बताएंगे स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है आपको रिपेयर। अभी हमने यहाँ पे क्या किया कि आउटपुट में एक स्पीकर लगा रखा है। ये स्पीकर के वायर हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये हमने यहाँ पे जोड़ रखे हैं, आउटपुट में स्पीकर लगा दिया। अभी ये हमने ऑडियो दे रखी है, इसके लिए हमने कार्ड बना रखा है। यहाँ पे ये कार्ड बना रखे चालू आप देख सकते हैं। इससे हमने ऑडियो ले रखी है, ये देख सकते हो। तीन तीन वायर बना रखे हैं हमने इसमें ऑडियो के लिए। दो दो पिन होगी हमारी इसके लिए। और यहाँ से हम इसे ऑन कर लिया। ऑन करने के बाद चलिए सिस्टम को ऑन करते हैं। ऑन कर लिया सिस्टम को, सिस्टम ऑन भी हो गया। और ये जो हमारा ब्लूटूथ सिस्टम है ना, इसको हम कर लेते हैं अपने मोबाइल से कनेक्ट। ये कनेक्ट कर लिया और यहाँ पे कर दिया गाना प्ले। और यहाँ पे आप देखेंगे वॉल्यूम बिल्कुल फुल है इसकी भी, और गाना प्ले है। और आप देख सकते हैं हमने आवाज़ बढ़ाई, ये देखिए फुल आवाज़ बढ़ा रखी भाई, ये देख लो। ये देख लो जी, ये आवाज़ फुल बढ़ा दी, बेस भी बढ़ा दी, ये देखो ट्रबल भी बढ़ा दी, लेकिन इसके अंदर कोई भी साउंड नहीं है। अब उसके लिए हम कैसे करेंगे इसको रिपेयर? देखो हमने पीछे से खोल रखा है, पहले पीछे से दिखाते हैं। तो हमने ये पीछे से खोल लिया। खोलने के बाद दोस्तों हमें इसकी सारी आईसी चेक करनी है। अब यहाँ पे 3 आईसी लगी हुई हैं, आप देख सकते हैं। इस सर्किट के अंदर हमारी टोटल 3 आईसी हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे सर्किट के अंदर 3 आईसी लगी हुई हैं, ये देख सकते हैं 1 2 3। अब यहाँ पे क्या है कि ये जो आईसी लगी हुई है, यहाँ पे बेस का कनेक्टर लगा होता है। ये इस बेस के पास कनेक्टर की ये बेस वाली आईसी है। बाकी हमारी मिड के जो स्पीकर लगते हैं इसमें, सैटेलाइट स्पीकर बोलते हैं इन्हें, ये उनके स्पीकर की है। तो हम इसे आ जाते हैं बैक साइड पे। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया, यहाँ पे बेस की आईसी है। यहाँ पे हमारी दोस्तों ये जो 2 आईसी हैं, ये हमारी मिड के स्पीकर की हैं। तो हमें ये तीनों आईसी को चेक करना है। चेक करने के लिए पहले हमें इसकी वोल्टेज को कंफर्म करना होगा कि वोल्टेज हमारी सारी बन भी रही है नहीं बननी है। ठीक है, जैसे हमारा सिस्टम तो ऑन है लेकिन वोल्टेज मतलब आउटपुट नहीं आ रही, तो ऑन करते हैं। ऑन किया, देख सकते हैं ऑन आ गया, पावर लाइट आ गई है। तो हमें यहाँ पे दोस्तों ये 2 कैपेसिटर लगे हैं, 2 पिन ये हैं, 2 पिन ये हैं। हमें वोल्टेज चेक करनी पड़ेगी दोनों कैपेसिटर पे कि ट्रांसफार्मर वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है ग्राउंड से। तो माइनस के 16 वोल्टेज वहाँ पे आ रही हैं, देख सकते हैं। नीचे चेक करेंगे तो यहाँ पे प्लस की 16 वोल्टेज आ रही है। इसका मतलब क्या है कि जो ट्रांसफार्मर ठीक है, सप्लाई भी हमारी ठीक है। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पे स्पीकर को लगे रहने देना, ऐसे लगे रहने देना, कोई दिक्कत नहीं है। हमें पहले 1 नंबर पे चेक करना है इस तरह से। तो ये देखिए जैसे हम इस पे लगा रहे हैं, यहाँ पे साउंड आ रहा है, ये देखिए यहाँ ठीक है। अगर मैं इधर लगाऊंगा तो इधर नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि ये चैनल इस पे स्पीकर लगा हुआ नहीं है। अब लगाते हैं पल्ले चैनल पे, तो अब हमारी आईसी ये काम करेगी। थोड़ा सही तरीके से नहीं लगा होगा, ये लग गया, ठीक है, ये लग गया। तो हमारी यहाँ पे दोनों आईसी बिल्कुल सही काम कर रही है। तीसरी हमें बेस की चेक करनी है, पिन नंबर 1 पे हाथ लगा के। ये देखिए साउंड आ रहा है। तो हमारी तीनों आईसी यहाँ पे ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो हम यहाँ पे बैक साइड से पैक कर देंगे जब हमें लगा होगा कि वायरिंग वगैरह कटी हुई नहीं है। तो वायरिंग वगैरह बिल्कुल ठीक है, तो पीछे से हम पैक करके पेच लगाते हैं इसमें। तो दोस्तों हमने बैक साइड से इसको पैक कर दिया, क्योंकि बैक साइड से इसके अंदर काम नहीं है, ये फ्रंट साइड से काम है। अब हमें पे कैसे पता लगा? यहाँ पे जो आप देख सकते हैं 3 वॉल्यूम है, ये हमारे मेन वॉल्यूम है, ये बेस का, ये ट्रेबल का। तो जैसे हम इसको ऑन करते हैं तो यहाँ पे हाथ लगाने पे साउंड आ रहा है। अगर मैं इसको साउंड को चलते चलते मतलब पिन चिमटी से टच करूँगा ना, तो समझ जाना कि इसमें प्रॉब्लम हमारी वॉल्यूम की है। तो चलिए अब एक बार चेक करते हैं। यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे हमें एक बार देख सकते हैं, यहाँ पे ऐसे हम हाथ लगा रहे हैं तो वॉल्यूम पे सिग्नल आ रहा है, ये देखिए। तो हमें क्या करना होगा, ये जो सारे वॉल्यूम है इनको चेंज करना होगा, क्योंकि यहाँ तक हमारा सिग्नल आ रहा है लेकिन इससे हमारे बोर्ड तक नहीं जा रहा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से तीनों वॉल्यूम को चेंज कर लेते हैं। तो ये पेज खोल के हम इसे बाहर निकालते हैं।
तो हमने इसके यहाँ से पेज खोल लेने हैं, क्योंकि इसमें जो वॉल्यूम लगे होते हैं वे समय के साथ ख़राब हो जाते हैं। तो उसके लिए क्या है कि इसके अंदर हमें क्या करना होगा, इसके इनपुट सिग्नल को डायरेक्ट करना होगा। लेकिन इनपुट सिग्नल डायरेक्ट कब होता है, जब हमारे यहाँ से सिग्नल इसके ट्रेबल वॉल्यूम से बाईपास होता है। और ट्रेबल वॉल्यूम भी अगर ख़राब हो जाए तो हमारा नो सिग्नल मतलब नो साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी के साथ जो सिस्टम में लगे हुए आते हैं वो ही इसमें वॉल्यूम है, ये देख सकते हैं। तो हमें ये तीनों वॉल्यूम यहाँ से बदलने होंगे। तो इनकी सोल्डिंग को साफ़ कर लेते हैं जी। चलिए, तो बड़ा टाइम लगेगा इसमें, कोई नहीं, पर ये हो जाएंगी साफ़। तो यहाँ पे ऐसे ही करना पड़ेगा, हल्का सा पेस्ट भी लगाएंगे पहले। तो यहाँ पे हल्का सा पेस्ट ले लेंगे, पूरा सफ़ेद वाला। तो फ्लेक्स पेस्ट लेंगे हल्का सा। तो हमें नीचे से पकड़ लेना होगा वॉल्यूम को। अब जैसे मान लीजिए कि हम यहाँ पे आयरन लगाएंगे, यहाँ पे बीच वाले पे इन वाले पे आयरन लगाएं, तो इस तरह से आपको वॉल्यूम को पकड़ना है। नहीं, सिर्फ अभी आयरन लगाएंगे इस पर। तो यहाँ से थोड़ा सा इस तरह से कर लेंगे। अब देखो इधर से हो गया, अब दूसरी तरफ आएंगे। तो अब हमें इधर की तरफ को जोर लगाना है, इधर ही आएंगे, इधर ही पिन पाएंगे उर्ली वाली पे। ये देखो इस तरह से। अब फिर परले वाली पे जाएंगे। ये देखो हमारा वॉल्यूम एक तरफ से ऐसे उठ गया। अब इन वाली पे लगाएंगे पीछे की तरफ आयरन, दो पे एक साथ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आसानी से निकल गया। तो पिनों को कर लेना है साफ़। ऐसे ही हमें सारे वॉल्यूम इसके अंदर से निकालने हैं। तो चलिए निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीनों टोन जो है निकाल दिए हैं। इन पे भी एक वैल्यू लिखी होती है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है B10 के, ठीक है, B10 के। तो आप इसमें 20 100 के तक भी आप लगा सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, क्योंकि ये भी थोड़ा किसी ने गलत लगा कर 50 के या 100 के लगता है, उतनी ज़्यादा बेस आएगी, सीधी सी बात है। अब यहाँ पे देखो B503 लिखा हुआ है। 503 बराबर यहाँ पे है दोस्तों 5 और 0 को लिखेंगे और 3 बराबर हो जाएगी हमारी 0। तो ये 50 के का है। तो 3 लास्ट की जो होती है ना वो 0 में हो जाती है। तो ये हमारा 50 के का है। और हमारा इसमें जो दूसरा निकला है वो भी हमारा 50 के का है। हमारे पास जो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोन जो अवेलेबल है, ये 20 100 के का हमने बेस के लिए लिया है। और बाकी जो हमने टोन जो लिए हुए हैं B503 यानी कि 50 के का ट्रबल का, जिसके अंदर सिग्नल पास होगा। और ये हमारा मेन वॉल्यूम का जो 503 का। तो चलिए इनको लगा देते हैं यहाँ पे। जोन सा जहाँ फिट आएगा 3 पिन का बीच में है, बाकी 6 पिन के साइड साइड में है। तो इनको इस तरह से पहले फिट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमने फिट कर लिया। नीचे सफाई ना हो रही होगी, हाँ यहाँ पे एक पिन साफ़ नहीं है, ये लगा लेंगे। तो इस पिन को अच्छे से साफ़ करके लगा देंगे, देख सकते हैं। ऊपर की पिनों को भी लगा देंगे अच्छे से। और बाद में इन पे सोल्डर कर देंगे, पहले इन्हें लगा लेंगे, हम इन्हें सेट कर लेंगे। इसमें इस वाले वर्जन में होता क्या है, अगर दोस्तों ट्रेबल का वॉल्यूम ख़राब हो गया ना, तो इसके अंदर बेस आएगी ना ही वो वॉल्यूम गाएगी, क्योंकि उसी के कनेक्शन से होकर के हमारे ये आता है। तो यहाँ पे हम इसको सोल्डर कर लेंगे। तो यहाँ पे सोल्डर कर लेंगे, बिना पेस्ट लगाए कर लो सोल्डर, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर सोल्डर वो रहा पेज होम थिएटर के पीछे रखा है, ये लो लगाओ। बस इतने बहुत है। एक पे की सोल्डिंग कर दो भाई, एक पे रहने दो, बाकी ये तीनों पे कर दो इन पे, क्योंकि पीछे की जो है सपोर्ट पिन है, अब बाकी ऊपर की जो है कनेक्शन पिन है। बस बाकी इन पे कर दो आप, इनको लगाओ। तो यहाँ पे अच्छे से इनको भी लगा करके सोल्डर करते हैं इन पे, ठीक है, सारी पिनों पे। तो यहाँ पे दोस्तों देखो सोल्डिंग हो गई है करीब करीब सारी। अब बाकी यहाँ का एरिया सफ़ा कर लेंगे, ठीक है, किसी थिनर से या किसी लिक्विड से, और फिर इसको चेक करते हैं। तो यहाँ पे हमने ग्लू रिमूवर 530 ले लिया। तो थोड़ा सा इसमें मारते हैं, बस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से पीसीबी क्लीन हो गई है। आप इसमें पता भी नहीं लगा सकते कि चेंज हुए हैं, ठीक है। बाकी प्रिंट वगैरह किसी ने फाड़ फूड़ रखे हैं तो वो तो बात अलग है। अब चलो एक बार से है ना चेक कर लेते हैं यहाँ पे। भाई इसको ऑन करो, भाई देखो ऑन होते ही आवाज़ आ गई इसमें।
ये देखो आवाज़ कम करो, ये देखो ये बेस का है बीच वाला, मेन वॉल्यूम शायद ये है, जाम हो रहा है, ये देखो काम कर रहा है, ये देखो ये वॉल्यूम कभी कभार दिक्कत कर रहा है, लेकिन एक इसका वो किस वजह से कर रहा है बता देंगे। दे देखो पर बेस वेस इसकी जो है ना काम करने लगी। अब बेस दिखाओ, ये देखो, ये देखो, ठीक है, ये देखो भाई पेपर गया अंदर तो भाई इसको कर दो बंद, अब ये चल गया। तो इसके दोस्तों आपने देखा ये वॉल्यूम सारे ख़राब थे, इनकी वजह से ऐसी दिक्कत कर रहा था, और ये होम थिएटर बिल्कुल ओके हो चुका है। बाकी ये जो वॉल्यूम कभी कभार दिक्कत करता है, ऐसा ही ओपन हुआ रखा था, यानी खुला हुआ रखा था। जैसे एक आप नया वॉल्यूम लेके आए, अगर आपने खुला हुआ ऐसे ही रख दिया ना, बिना पैकिंग के रख दिया, तो ये कुछ दिन बाद ख़राब होने लगेगा, या इसके अंदर कोई लिक्विड चला जाएगा। अभी इसके अंदर क्या था, ये लिक्विड था, तो जब ये सूख जाएगा अपना बिल्कुल परफेक्ट काम करने लगेगा। अब इसमें साउंड आ चुका है। वीडियो अच्छे तो एक लाइक कर देना, और जो चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब करना। थैंक यू।